इधर एक बाबा बैठता है जिसने ये कुआं निकाला था। अच्छा। उस वक्त मेरी तरह था, जवानी में था जब उसने ये कुआं निकाला। अभी उसको देख लो तकरीबन 60 65 70 80 साल उसकी उम्र हो गई है। तो मैंने पूछा कितना टाइम हो गया, बहुत पहले का बना हुआ है। 70-80 साल हो गए इसको। तकरीबन 70-80 साल पुराना कुआं 70 है तो ये। होंगे पक्का। ये बहुत जमीन पुरानी ये जमीन छोटी ने बनाया, उसको बड़ा शौक था जमीन का। खुद वफात कर गया, फिर उसके भाई थे, भाई वालों ने नहीं संभाल ली। नाम क्या था? हम्म? नाम क्या था? तारक। क्या?